एक गरीब दादी के पास एक बड़ा कबूतर और एक बड़ी मुर्गी होती है। दादी बहुत गरीब थी तो मुर्गी दादी के लिए रोज अनाज के दाने लाती थी। लेकिन एक दिन कबूतर दाने लेने जाता है और बहुत समय बाद कबूतर घर नहीं लौटती, तो दादी और मुर्गी बहुत परेशान हो जाते हैं और कबूतर को ढूंढने जाते हैं। तभी अचानक से दादी को चक्कर आ जाता है और दादी मर जाती है। मुर्गी ये सब देखकर बहुत रोने लगती है। फिर थोड़ी देर में मुर्गी को कबूतर मिल जाता है और मुर्गी रोते हुए कबूतर को दादी की सारी बात बताती है। कबूतर ये सब सुनकर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं